हेलो गाइस, खुशहाल यार एंड वंस अगेन वेलकम टू अनदर वीडियो। और अभी तक मैंने इस चैनल में जितना सारा भी पीसी बिल्ड किया है, मतलब कि 3-4 पीसी बिल्ड कर दिया है, बट वहाँ पे मैंने जितना सारी पीसी बिल्ड करा है वहाँ पे मैंने टाइमलेस में पीसी बिल्ड करा है। मैंने आपको कोई स्टेप बाय स्टेप कभी गाइड नहीं दिया था। तो इसके रिगार्डिंग कुछ व्यूअर्स ने मुझे कमेंट किया था कि भाई पीसी बिल्ड टाइमलेस के बजाय अगर आप स्टेप बाय स्टेप दिखा देते तो ज़्यादा अच्छा होता। और मुझे ये टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि अगर आप पीसी पार्ट्स खरीद के बैठे हो और आपको असेंबल करना नहीं आता है तो आप ऐसे शॉप में जाते हो तो वहाँ पे 500 से 1000 रुपये तो ले लेता है असेंबल के लिए। तो वो 500 से 1000 रुपये आप सेव कर सकते हो इस वीडियो को देख के। तो इस वीडियो को जरूर से एंड तक देखना, क्योंकि मैंने इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सारा का सारा वायर कनेक्शन, फिर हार्ड डिस्क कैसे लगाते हैं, मदरबोर्ड कैसे लगाते हैं, कूलर कैसे लगाते हैं, जो भी आपको एक पीसी असेंबल करने के लिए लगता है सारा का सारा स्टेप मैंने यहाँ पे दिखाया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो जरूर लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस, क्योंकि सब्सक्राइब करने से मोटिवेशन मिलता है। और ये वाला वीडियो में मैंने एक्चुअली में बहुत ही मेहनत करा है आप लोगों को ऐसे नॉइजलेस ऑडियो देने के लिए। मैंने रात 1 बजे शूट किया था, तो वो ऐसे काफ़ी मेहनत वाला बात हो जाता है। तो ज़रूर से एक सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो पसंद आता है। लाइक कर भी सकते हो, नहीं कर भी सकते हो अगर पसंद नहीं आता है, बट एक्चुअली में अगर पसंद आता है तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना। सो ऐसे भी ये वीडियो काफ़ी लेंदी होने वाला है, तो ज़्यादा मिस नहीं करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पीसी बिल्ड करना काफ़ी आसान है, ऐसे बच्चा लोग कर सकते हैं। थोड़ा बहुत ऐसे टेक्नोलॉजी वाला दिमाग होना चाहिए बस। और जैसे कि ये एक पीसी बिल्ड है, तो ऐसे ही ये लेंदी वाला वीडियो होगा, थोड़ा बहुत लेंदी वीडियो होगा। और ऊपर से मैं ज़्यादा भाषण देके यहाँ पे वीडियो का लेंथ जो है और ज़्यादा बड़ा नहीं करने वाला हूँ। डायरेक्ट हम लोग पीसी बिल्ड पे चलेंगे। बट उससे पहले मेक श्योर आपने जितना सारा भी कंपोनेंट्स परचेज किया है वो सारा को जो है आपने अनबॉक्स कर लिया है या फिर ऐसे अनपैक्ड कर लिया है, ताकि ज़रूरत के वक्त आप उनको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो। जैसे कि डॉक्टर ऑपरेशन के टाइम करते हैं, नर्स से ऐसे कैंची वगैरह, सीजर वगैरह वैसे सुई धागा मांगते हैं, तो उस टाइम अगर नर्स ऐसे अनबॉक्सिंग करने लग जाएगा तो मरीज़ का तो गया समझो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका जो मदरबोर्ड है, यहाँ पे कोई भी मदरबोर्ड हो सकता है। यहाँ पे हम लोग इंटेल बिल्ड के साथ ये वाला वीडियो जो दिखाने वाले हैं। तो ये रहा मेरा मदरबोर्ड, और आप मतलब कोई भी मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हो, इंटेल का या फिर AMD का। AMD का थोड़ा बहुत सॉकेट अलग है। जो भी मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हो उसको पहले आप हाथ के सामने ला लो, और आपका जो मदरबोर्ड का डब्बा होता है वो यहाँ पे काफ़ी काम में आ सकता है। उस डब्बे के ऊपर आप ये वाला जो मदरबोर्ड है, मतलब कोई भी मदरबोर्ड है, उसको उस डब्बे के ऊपर रख लो। डब्बे से भी काम चल जाएगा, या फिर आपने डब्बा फेंक दिया है तो ऐसे एक फ्लैट सरफेस पे आप रख सकते हो अपना मदरबोर्ड को। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप अगर नया मदरबोर्ड परचेस किया हो तो यहाँ पे आपको एक प्लास्टिक का ऐसे कवर टाइप का दिखेगा, वो आपको पहले हटाना पड़ेगा। और ऐसे भी आपको CPU का जो सॉकेट है उसको अनलॉक करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये वाला जो होल्डर देख रहे हो, इसको आपको थोड़ा सा साइड में ऐसे खिसकाना है, थोड़ा सा नीचे करके साइड में से खिसकाना है, तो ये ऐसे निकल जाएगा, देख सकते हो। और उसके बाद आपको ऐसे जेंटली ऐसे खोल देना है, ठीक है। तो देख सकते हो आप, ये खोल गया है, एक्चुअली ये खुल गया है। तो अभी हम लोग इसमें अपना प्रोसेसर को जो फिट करना है, तो यहाँ पे मैं प्रोसेसर यूज़ कर रहा हूँ इंटेल का i5 8600K। आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा बहुत ऐसे, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ऐसे जो पेस्ट है वो डाल के रखा है, क्योंकि मेरे पास अभी स्टॉक में कोई स्पेस नहीं है। तो मैं अगर इसको पोस्ट दूंगा तो बाद में मैं इसको लगा नहीं सकता हूँ। तो फिलहाल के लिए मतलब यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ i5 का 8600K, और मदरबोर्ड में मैं यूज़ कर रहा हूँ गीगाबाइट का B360M Aorus Gaming 3। अब आप मुझसे ये मत पूछना कि मैंने ओवरक्लॉकेबल CPU में ऐसे बिना ओवरक्लॉक वाला मदरबोर्ड यहाँ पे क्यों यूज़ किया है। लंबा स्टोरी है, आप मेरा पीसी बिल्ड वीडियो देख सकते हो, वहीं पे आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे मैं मदरबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ गीगाबाइट का B360 Aorus Gaming 3, जिसका प्राइस आपको पड़ जाएगा लगभग 8000 रुपीज़ का। तो कोई भी इंटेल प्रोसेसर या फिर AMD, मतलब कोई भी प्रोसेसर हो, उसमें आपको मतलब सॉकेट में लगाने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो हर एक प्रोसेसर का ऐसे एक एरो रहता है, ठीक है। यहाँ पे ये वाला एरो है, तो ये वाला एरो को आपको क्या करना है, ये वाला एरो को आपको मदरबोर्ड का जो सॉकेट है, लाइक आप देख सकते हो ये रहा मदरबोर्ड का जो सॉकेट है, ये वाला सॉकेट है। यहाँ पे ये जो एरो है इसको आपको अलाइन करना है। ये हमारा CPU का एरो, आप देख ही सकते हो, ये रहा हमारा एरो CPU का, ठीक है। इसको आपको अलाइन करना है मदरबोर्ड का इस एरो के साथ, ठीक है। तो ये रहा हमारा CPU, ये रहा एरो, ठीक है, और ये रहा मदरबोर्ड का एरो। तो इसको आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे रख देना है इस CPU को, ठीक है। तो एक बार एरो ऐसे अलाइन हो गया तो आपको मतलब ऐसे तसल्ली के लिए आप देख सकते हो ऐसे हिलता है या नहीं, थोड़ा बहुत हिलने से मतलब नहीं वैसे, बट अगर आप मतलब सही से लगाए तो ये मतलब फ्लैट टाइप कैसे बैठ जाएगा। अगर सही से यहाँ पे नहीं लगाए तो यहाँ पे थोड़ा बहुत ऐसे ऊंचा नीचे रहेगा, तो आप देख सकते हो। इसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो कवर है, मतलब कि ये जो स्टील वाला जो एंकर है, इसको आपको फिर से डाउन करना है, ठीक है। और डाउन करने के बाद आपको थोड़ा बहुत ऐसे पीछे लेना है, और ये हमारा ये जो स्क्रू के नीचे आ गया, ठीक है। इसके बाद आपको जेंटली ऐसे आपको लगा देना है, इसको वापस से जैसे कि पहले था उसको आपको ऐसे लगा देना है। आपने लगा दिया एक बार तो आप सक्सेसफुली CPU को जो है उसके सॉकेट में डाल दिए और इसको लॉक भी कर दिए, तो बहुत ही बढ़िया बात है।
अभी हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे हमारा CPU कूलर लगाना है। तो आप अगर इंटेल यूज़ कर रहे हो, जैसे कि ये एक इंटेल बिल्ड है, तो यहाँ पे इंटेल ही यूज़ करोगे ऑब्वियसली। तो ज़्यादातर वहाँ पे क्या होता है, कोई कूलिंग के साथ नहीं आता है, ठीक है। तो उस टाइम में आपको ऐसे कोई कस्टम कूलिंग खरीदना पड़ता है। और कस्टम कूलिंग बहुत तरीके का होता है, बहुत तरह का होता है। ऐसे लिक्विड कूलिंग होता है या फिर एयर कूलिंग होता है, वो डिपेंड करता है आप कौन सा वाला कूलिंग यूज़ करोगे यहाँ पे। बट हर एक कूलर का ऐसे अलग अलग मेथड होता है कूलर को लगाने का। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि कूलर के साथ जो मैनुअल आता है, यूज़र मैनुअल होता है, उसको आप एक बार पढ़ लो, क्योंकि वहाँ पे जो है स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ रहता है कूलर को कैसे इंस्टॉल करना है अपने CPU में। तो यहाँ पे मैं डेमोन्स्ट्रेशन के लिए यहाँ पे एक एंटेक का बहुत ही चीप कूलर यूज़ कर रहा हूँ, जिसका प्राइस मुझे पड़ गया लगभग 750 to 800 रुपीज़, शायद मैं भूल गया, 750 to 800 रुपीज़ के अंदर ही होगा। तो एंटेक वाला जो कूलिंग आता है, यहाँ पे आपको ऐसा कुछ एंकर दे के रखता है। ओके, देख सकते हो कुछ इस तरीके का एंकर दे के रखता है, फोकस हो जाए। तो ये रहा एंकर, इसको आपको पहले आपको प्लेस करना है यहाँ पे। और भी कई सारी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं, जैसे कि इसको आप कैसे अलाइन करोगे, ठीक है। यहाँ पे भी ऐसे आपका जो मैनुअल है वहाँ पे लिखा हुआ रहता है कि इसको कैसे अलाइन करते हैं। तो मैंने ऑलरेडी अलाइन कर रखा है ये वाला जो चीज़ है इनको। तो अभी हम लोगों को क्या करना है, सिर्फ लगाना है इसको, ठीक है। तो हम लोगों को क्या करना है, ये जो छोटा छोटा ये देख रहे हो, इसको आपको CPU का जो होल है, मतलब कि यहाँ पे देख सकते हो CPU का जो यहाँ पे होल है, तो वहाँ पे पहले अलाइन करना है, ठीक है। पहले आप देख लो, सारा का सारा जो है ऐसे अलाइन कर दिया आपने। उसके बाद आपको जेंटली प्रेस करना है सारा का हमें। यहाँ पे एक टिक वाला साउंड आएगा, हर एक को अगर आप प्रेस करोगे तो यहाँ पे एक टिक वाला साउंड आएगा। ये 2 आ गया। अगर नहीं आता है तो थोड़ा सा मदरबोर्ड उठा के ऐसे, ये वाला भी देख सकते हो आ गया है। और लास्ट ये वाला, चारों आ गया है, ठीक है। तो एक बार प्रेस करने के बाद ये वाला जो है लग चुका है, आप देख सकते हो। कूलर का जो एंकर है वो लग चुका है। तो एक बार आपने कूलर का जो एंकर है वो लगा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे छोटे छोटे स्क्रूज दिया गया है, आप देख सकते हो अगर फोकस होता है तो ये छोटे छोटे स्क्रूज दिया गया है। अगेन यहाँ पे सारा का सारा कूलर्स का जो मेथड है वो सेम नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंट है। तो इसका जो मेथड है मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे छोटे छोटे स्क्रूज दे के रखा है, तो इसका हम लोगों को यहाँ पे एक एक करके लगाना है, ठीक है। तो ये हमने पहला वाला लगा दिया, एक हो गया। फिर चारों में लगा दीजिए एक बार, ठीक है। और ये दूसरा वाला है, ये क्या करता है, लॉक करता है आपके वो एंकर को, ताकि एक्सीडेंटली आपका जो एंकर है लूज़ ना हो जाए। तो 3 लगा दिया हमने, और चौथा वाला भी हमने यहाँ पे लगा दिया। तो चारों लगाने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अभी एक्चुअल जो CPU हीट सिंक है, जो कूलर है एक्चुअल, उसको आपको यहाँ पे लगाना है। एंकर तो लगा दिया हमने, यहाँ पे आप देख सकते हो एंकर लगा दिया है। तो भी आपको ये वाला हीट सिंक जो है प्लेस करना है वहाँ पे, ठीक है। एक्चुअली मैं एक स्टेप भूल गया हूँ, एक बार आपने एंकर भी लगा दिया, चलो आप एंकर भी लगा दिया, बट उसके बाद आपको क्या करना है, CPU लगाने के बाद वाला जो स्टेप है मैं आपको बता रहा हूँ। CPU लगाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा अगर आपके पास थर्मो पेस्ट होगा, ऑब्वियसली आपका जो कूलर है उसके साथ आता है, आपका मतलब जो कोई भी कूलर उसके साथ आता है, तो यहाँ पे वो जो कूलर के साथ थर्मो पेस्ट देगा, तो उसको यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप करना है, ठीक है, एकदम मिडिल में ड्रॉप करना है। उसके बाद आपको इसको स्प्रेड नहीं करना है हाथ से या फिर दूसरा किसी चीज़ से, वो जो है एकदम नूब वाला बात हो जाएगा। तो आप इसको एकदम मिडिल में डालोगे तो वो जो है आप कूलर लगाने के बाद ऐसे ऑटोमेटिकली स्प्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास स्टॉक में ऐसे थर्मल पेस्ट नहीं है, तो मैं आपको दिखा नहीं सकता हूँ, बट काफ़ी आसान है। ऐसे टूथपेस्ट लगा नहीं सकते हो, बट ऐसे कूलर में ऐसे इंजेक्शन टाइप का आता है, थोड़ा सा यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद आप ये वाला जो हीट सिंक है उसको आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो हमने जैसे कि यहाँ पे ऑलरेडी जो थर्मल पेस्ट है यहाँ पे लगा दिया है, ऑलरेडी लगा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग अभी क्या करेंगे, कूलर को लगाएंगे उसके लिए। तो उसके लिए ये वाला जो यहाँ पे एंकर है, इसको आपको क्या करना है, यहाँ पे लगाना है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे एंकर को लगा देते हैं, फिर ऐसे बिठा देते हैं, और आपको सेम चीज़ दूसरे साइड में करना है। थोड़ा बहुत ऐसा टफ होगा पहली बार। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो एंकर है, यहाँ पे भी आपको वो डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे साइड में भी आपको वो एंकर डालना पड़ेगा। ऐसे कूलर लगाना थोड़ा बहुत ऐसे मेहनती का काम हो जाता है। तो ये हमने एंकर ऑलमोस्ट लगा दिया है और ये लग गया, ठीक है। देख सकते हो हमारा एंकर जो है यहाँ पे लग गया है, ये रहा। तो हमारा कूलर जो है फिट हो चुका है। ये कूलर तो आपने लगा दिया, तो अभी आपको क्या करना है, ये वाला जो कूलर का फ़ैन है, फ़ैन का जो ऐसे पोर्ट होता है कूलर का, आप देख सकते हो ये वाला पोर्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक पोर्ट होगा कि CPU फ़ैन, ठीक है। CPU फ़ैन पोर्ट है, मतलब कि आपको मदरबोर्ड में कहीं पे भी CPU फ़ैन पोर्ट होगा, तो कूलर का जो ये वाला फ़ैन पोर्ट है उसको आपको CPU फ़ैन में लगा देना है, ठीक है। तो हम लोग इसको CPU फ़ैन में लगा देते हैं, ये एक ही तरीके से लगेगा।
तो यहाँ पे हम लोग लगा देते हैं और ये हमने लगा दिया। ठीक है, ये फ़ैन लगने के बाद ये आपका जो मदरबोर्ड एंड जो सारा जो झमेला का काम है वैसे रेडी हो चुका है। अभी आपको सिर्फ क्या करना है, यहाँ पे अभी आपको रैम लगाना है। ठीक है, उसके लिए हम लोग इसको ऐसे ऐसे थोड़ा बहुत ऐसे घुमा लेते हैं ताकि आपको पता चले कि रैम कहाँ पे लगाएं। तो अगर आपके पास, जैसे कि आप मान लो अगर आपके पास डुअल रैम स्लॉट है, तो कभी कभार क्या होता है कि ये जो कूलर है उसके वजह से आपका जो रैम स्लॉट है वैसे अटक जाते हैं, तो वहाँ पे लगता नहीं है। ठीक है, उस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, अगर आपके पास 2 रैम स्टिक हैं तो आप ये वाला पोर्ट जो है इसको छोड़ सकते हो, एकदम नियरेस्ट वाला पोर्ट है आपका CPU कूलर से, वो वाला पोर्ट जो है आप यहाँ पे छोड़ सकते हो। आप यहाँ पे मतलब दूसरा वाला जो पोर्ट है यहाँ पे आप लगा सकते हो। ठीक है, तो मेरे पास फ़िलहाल के लिए ये वाला रैम है कॉर्सेयर का वेंजियंस का 3000 मेगाहर्ट्ज़ का रैम, जिसका प्राइस मुझे पड़ गया था अराउंड 4500 रुपीज़ ऑलमोस्ट। अभी जो प्राइस चल रहा है इसका 4000 रुपीज़ चल रहा है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये वाला रैम को लगा देंगे यहाँ पे। तो मैं इसको सेकंड स्लॉट में लगा रहा हूँ, ये वाला जो सेकंड स्लॉट है। और मोस्ट प्रॉब्ली मतलब आपका जो आप जब नया मदरबोर्ड खरीदोगे तो उसका जो लॉक्स है वैसे लॉक रहेगा। तो आपको इसको क्या करना है, आपको इसको ऐसे हाथ से दोनों तरफ से ऐसे खोल देना है, अनलॉक कर देना है। ठीक है, अनलॉक हो जाने के बाद कुछ इस तरीके का दिखता है। और उसके बाद आपको ये क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो रैम का जो दोनों पोर्शन है, एक साइड में मतलब ये जो कांटा वाला घाट है उसका मतलब एकदम बीच में नहीं होता है, थोड़ा सा साइड में ऐसे कम होता है, थोड़ा सा साइड में ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मदरबोर्ड में भी ऐसा थोड़ा सा है, मतलब इस तरफ ज़्यादा है। तो हमारा रैम का जो ज़्यादा वाला साइड है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला जो ज़्यादा साइड है और यहाँ पे थोड़ा सा कम साइड है। तो आप ऐसे बिठा के देख सकते हो कि ये वाला जो घाट है, मतलब ये इसके साथ मैच हो रहा है या नहीं। ठीक है, यहाँ पे भी एक घाट है, तो एक बार देख सकते हो, लगाना मत। ठीक है, पहले आप देख सकते हो यहाँ पे ऐसे करके, अगर सही से लग जाता है तो उसके बाद आपको क्या करना है, दोनों तरफ से ऐसे पकड़ के प्रेस कर देना है। आपको टिक वाला साउंड आ जाएगा, ये दोनों जो लॉक्स हैं वो ऑटोमेटिकली लग जाएगा। इसका मतलब कि आपका रैम जो है सही तरीके से लग चुका है। ठीक है, तो ये वाला काम आपका हो गया यहाँ पे। अभी आपको क्या करना है, इसको साइड में रख देते हैं। अभी आपका जो काम है वो कैबिनेट वाला काम है। ठीक है, इसको हम लोग साइड में रख देते हैं। नेक्स्ट वाला स्टेप पे चलते हैं और वहाँ पे CPU का ज़रूरत होगा, CPU केस का ज़रूरत होगा एक्चुअली, और इसी के साथ साथ आपका जो पावर सप्लाई है उसका भी ज़रूरत होगा। तो आप रेडी कर लो और हम लोग नेक्स्ट वाला स्टेप पे जाते हैं, जहाँ पे हम लोग इस मदरबोर्ड को जो है केस में फिट करेंगे। ठीक है, वो भी कैसे फिट करेंगे मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा। तो नेक्स्ट वाला स्टेप में आपको क्या करना है, आपका जो CPU केस है वो आपको हाथ के सामने लाना है और उसके बाद आपको क्या करना है, आपका जो CPU केस है उसका दोनों तरफ का जो कवर है वो आपको ऐसे पहले ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद इसको ऐसे सेफ जगह पे रखना है, जैसे मैं यहाँ पे रख दिया। और दूसरा वाला मतलब कि दोनों साइड का, जैसे कि मैंने कहा है दोनों साइड का, तो इस साइड में भी एक कवर है, तो इसको हम लोग ऐसे निकाल लेते हैं। ये रहा हमारा कवर जो हमने निकाल लिया है और इसको भी हम लोग साइड में रख देते हैं। और रखने के बाद यहाँ पे आपको ये जो CPU केस है इसको आपको कुछ इस तरीके से सुला देना है। ठीक है, ऐसे एक्चुअली सुला देना नहीं, एक्चुअली रख देना है कुछ इस तरीके से। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं, जहाँ पे हम लोग मदरबोर्ड को इसमें फिट करेंगे, लगाएंगे एक्चुअली। तो एक बार ऐसे आपको इसको सुलाने के बाद, मतलब इसको ऐसे रखने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहला चीज़ जो करना है, आपको ये वाला जो आयो शील्ड है ये वाला आपको प्लेस करना है। ठीक है, कई बार मतलब लोग भूल जाते हैं या फिर मैं भी कई बार भूल जाता हूँ, बट भूलने से क्या होता है, बहुत बड़ा परेशानी हो जाता है कि मतलब कुछ मदरबोर्ड में ऐसे ये अंदर से लगता है, एक्चुअली कुछ केसेस में ऐसे ये अंदर से लगता है। तो उस टाइम क्या होता है कि अगर आप इसको लगाना भूल जाते हो तो फिर से आपको मदरबोर्ड वगैरह, मतलब मदरबोर्ड जो भी आपने असेंबल किया है वो सारा का सारा आपको फिर से खोलना पड़ता है, फिर जाके इसको लगाना पड़ता है। तो पहले आप ये वाला आयो शील्ड को जो है प्लेस कर दो आपके मतलब केस में। तो मैं यहाँ पे वो भी दिखा देता हूँ कि मतलब इसको कैसे प्लेस करना है। तो आपको क्या करना है, आपका ये जो आयो शील्ड है उसको आपको CPU का अंदर से, मतलब ये केस का अंदर से आपको ऐसे प्लेस करना है। ठीक है, यहाँ पे जो भी मतलब जहाँ भी आपका जगह होगा वहाँ पे आपको ऐसे प्लेस करना है। प्लेस करने के बाद एक बार ठीक से अलाइन करने के बाद आपको क्या करना है, इसको थोड़ा बहुत ऐसे धक्का मारना है, तो आपको ऐसे टिक वाला आवाज़ आ जाएगा, तो आपको मतलब पता चल जाएगा कि ये सही तरीके से अलाइन हो चुका है। बट कभी कभार ऐसे मतलब बहुत प्रॉब्लम होता है इसको लगाने में, तो एक बार इसको लगा देते हैं। तो ये हमने लगा दिए और हमारा जो ये वाला आयो शील्ड है वो सही तरीके से लग चुका है और हमें ऐसा टिक वाला आवाज़ भी आ चुका है। और ऐसा फील भी कर सकते हो हाथ से कि मतलब ये सही तरीके से लगा या नहीं। और एक बार लगाने के बाद आपको क्या करना है, आपको अभी मदरबोर्ड को जो है इस पर प्लेस करना है। ठीक है, तो जैसे कि हमारा आयो शील्ड फाइनली लग चुका है, तो अभी हम लोग ये वाला मदरबोर्ड को जो है इसमें अलाइन करेंगे। तो अपना मदरबोर्ड जो अभी आपने असेंबल किया था वो आप मतलब हाथ में ले लो और उसके बाद आप इसको मतलब ये वाला जो पोर्शन है, जो पोर्ट्स का पोर्शन है वो इस तरफ रहेगा, मतलब जहाँ पे आपने ये वाला आयो शील्ड माउंट किया है उस तरफ रहेगा।
और ऐसे मतलब सीधा तरीके से लगाना पड़ेगा। और ये वाला पोर्शन अगर मतलब इस साइड रहेगा तो ऐसे ही अलाइन हो जाएगा। तो उसके बाद आप इसको मतलब ठीक से मैच कर लो वो पोर्ट से, मतलब सही से अलाइन कर लो। जैसे कि आप यहाँ पर आप देख सकते हो। एक बार ऐसे वो जो आयो शील्ड है वहाँ पे पोर्ट के साथ अलाइन कर लो। अलाइन करने के बाद ऐसे जो स्क्रूज़ का जो होल है वो सही तरीके से आ जाएगा यहाँ पे। और बहुत सारा स्क्रूज़ भी आपको लगाना पड़ेगा। ये स्क्रूज़ भी आपको कैबिनेट के साथ मिल जाएगा, तो आप वो भी पहले हाथ में मतलब सामने ले लो। और ये वाला मदरबोर्ड को जो है हमने यहाँ पे अलाइन कर दिया है सही तरीके से, और पोर्ट भी मतलब सही तरीके से आ गया है, और स्क्रूज़ का होल भी मतलब सही तरीके से दिख रहा है। तो अभी हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे स्क्रूज़ लगाना है, ठीक है। तो ये हमारा लेजेंडरी स्क्रू ड्राइवर आ चुका है, आप देख ही सकते हो। और ये रहा हमारा स्क्रूज़। तो अभी हम लोग स्क्रूज़ को लगा लेते हैं मदरबोर्ड में, ठीक है। यहाँ पे मदरबोर्ड में स्क्रूज़ लगाने से मतलब बहुत सारा आप देख ही सकते हो। यहाँ पे जो स्क्रूज़ का होल है यहाँ पे आपको दिख ही जाएगा। आपको वहाँ पे एक एक करके जो स्क्रूज़ है उसको डालना है। उससे पहले आप चेक कर लो कि आपको मतलब उससे पहले आप चेक कर लो कि आपने मदरबोर्ड सही तरीके से लगाया या नहीं। जितना सारा भी स्क्रूज़ यहाँ पे अटता है वो सारा स्क्रूज़ लगा देते हैं, बट ध्यान रहे यहाँ पे स्क्रूज़ जो है ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, उससे शायद से आपका मदरबोर्ड जो है डैमेज हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग स्क्रूज़ को लगा रहे हैं, आप देख ही सकते हो। बहुत ही आसान है। मदरबोर्ड का जो होल है वहाँ पे आप स्क्रूज़ को डाल सकते हो। ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, जितना ज़रूरी है उतना ही होना चाहिए। और 3 स्क्रूज़ बाकी एक्चुअली, कुछ तो ऊपर की तरफ है, तो मैं ऊपर की तरफ का स्क्रूज़ को जो है ऐसे लगा लेता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत लोचा हो गया है, मुझे फिर से स्क्रूज़ खोलना पड़ेगा क्योंकि मैंने मदरबोर्ड जो है सही तरीके से अलाइन नहीं किया था। तो यहाँ पे आप पहले देख लो मदरबोर्ड के लिए कौन सा स्क्रूज़ है सही तरीके से। उसके बाद मदरबोर्ड का जो जितना सारा स्क्रूज़ है यहाँ पे लग सकता है उतना सारा लगा लो। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो यहाँ पे आप स्टैंड ऑफ से यूज़ कर सकते हो। तो हमने ऑलमोस्ट सारा का सारा स्क्रूज़ जो है मदरबोर्ड में ऐसे अलाइन कर दिया है, आप देख ही सकते हो। और फाइनल जो लुक है मतलब कि एक बार अलाइन करने के बाद आपका मदरबोर्ड जो ऐसे लॉक हो जाएगा, गिरेगा नहीं। और एक बार अलाइन हो जाने के बाद आपका मदरबोर्ड जो ऐसे लॉक हो जाएगा, गिरेगा नहीं। और जितना सारा भी ऐसे ग्राफिक कार्ड लगा लो या फिर जितना सारा भी भारी भरकम चीज़ें ऐसे लगा सकते हो, उससे इस मदरबोर्ड को मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हमने सारा का सारा स्क्रूज़ जो है लगा दिए हैं। और एक बार स्क्रूज़ तो लगा लिया यहाँ पे, तो हमारा जो प्राइमरी काम है, प्राइमरी जो झमेला है वो ऐसे कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको ऐसे फिर से वापस से ऐसे खड़ा करेंगे। और इसके बाद जो केबल मैनेजमेंट का ऐसे लोचा है और या फिर ऐसे पावर सप्लाई लगाने का लोचा है, तो ऐसे उसको सॉर्ट आउट करेंगे। और एक बार फिर से सीन चेंज कर लेते हैं। एंड ये स्टेप 4 होगा। स्टेप 1 अपने मदरबोर्ड में CPU लगा लिए। स्टेप 2 उसमें आप कूलर लगा लिए, रैम लगा लिए। स्टेप 3 आप उस मदरबोर्ड को जो आपने असेंबल किया है उसको आप कैबिनेट में लगा दिए। स्टेप 4 यहाँ पे हम लोग पावर सप्लाई ऐड करने वाले हैं CPU केस में। स्टेप 5 होगा वायर्स को जो है कनेक्ट करना, ठीक है, जो कि बहुत ही सबसे कॉम्प्लिकेटेड बात है PC बिल्ड में। अगर आप सही से वायर्स को जो है कनेक्ट नहीं करते हो तो शायद आपका PC जल भी सकता है। तो अभी चलो यहाँ पे अपना पावर सप्लाई को ऐड कर लेते हैं और वायर्स कनेक्शन को देख लेते हैं, ठीक है। सीन चेंज करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। और एक बार और आपको इसको यहाँ पे सीधा कर लेना है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी पीछे देखोगे तो आपका माथा घूम जाएगा, ऐसे इतना सारा वायर्स है। बट डोंट यू वरी, मैं आपको सारा का सारा कनेक्शन के बारे में बताऊंगा कि कैसे इसको बिल्ड करते हैं। तो सबसे पहले अभी आपको क्या करना है, आपके पास अगर हार्ड डिस्क होगा, ऑब्वियसली हार्ड डिस्क तो होगा ही, हार्ड डिस्क या फिर SSD जो भी है, मतलब कि जितना सारा भी आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो, तो उसको आप पहले माउंट कर लो, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे मेरे पास 2 हार्ड डिस्क हैं। तो और ये जो ट्रे है ये हमारा जो केस है उसके साथ आता है, ट्रे है। और यहाँ पे केस के बारे में मैं बोलना भूल गया था, यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट का AC300W 300 या फिर 200 था, मैं भूल गया हूँ। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई वीडियो चाहिए तो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर एक रिव्यू बना चुका हूँ। बहुत ही अच्छा केस है, 5400 रुपये का आता है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे हम लोग फिलहाल के लिए क्या करेंगे, हम लोग हार्ड डिस्क को जो है माउंट करेंगे। तो ये वाला जो ट्रे है ये आपका यहाँ पे रहता है, ठीक है, यहाँ पे ऐसे रहता है। तो इसको आपको खींच के निकालना होता है पहले। निकालने के बाद आपको क्या करना होता है, और यहाँ पे जो आप होल्स देख रहे हो यहाँ पे 4 होल्स हैं। तो आपको क्या करना है, आपको इसको मेक श्योर कि आपका जो स्क्रू वाला पार्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो स्क्रू वाला पार्ट है, इसी के साइड में ये वाला जो हार्ड डिस्क का जो सेटअप पोर्ट है ये इसी के साइड में हो, ताकि मतलब ये उल्टा ना लगे बाद में। और इसको आप पहले अलाइन कर लो इस तरीके से, ये जहाँ पे आपका जो स्क्रू है वो दिख रहा है। तो ये हमने अलाइन कर लिया है। अभी हम लोग इसको स्क्रू करना है। तो यहाँ पे आप हार्ड डिस्क वाला जो स्क्रू आपका केस के साथ आया है उसको आप ले लो। और पहले तो थोड़ा बहुत मतलब ऐसे हाथ से कर सकते हो, आप देख ही सकते हो। पहले मतलब अलाइन के लिए आप थोड़ा बहुत ऐसे हाथ से कर सकते हो, हाथ ऐसे। एक बार थोड़ा बहुत अलाइन हो चुका है, एक बार मतलब थोड़ा बहुत सेट हो चुका है, उसके बाद आप स्क्रू ड्राइवर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत पहले मैं हाथ से कर लेता हूँ ताकि फिसल ना जाए। तो हमारा ये जो है ऐसे अलाइन हो चुका है, आप देख ही सकते हो।
और अभी हम लोग क्या करेंगे, स्क्रू से इसको टाइट करेंगे, ठीक है। हार्ड डिस्क ऐसे माउंट करते हैं, बट अलग अलग केसेस के लिए अलग अलग ऐसे मेथड होगा। तो अगर आपके पास एक हार्ड डिस्क ट्रे है तो आप उसको ट्रे में डाल दो, और ये रहा हमारा अलाइन हो चुका है, एक्चुअली सेट हो चुका है, ठीक है। ये सब होता रहता है। तो हम लोग इसको ऊपर वाला पोर्ट में लगाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा ऊपर वाला पोर्ट हो गया ऑलमोस्ट। यार लग तो जाए यार सही से, हाँ ऑलमोस्ट क्या पूरा लग चुका है, थोड़ा सा टाइट करना पड़ेगा। एक और हार्ड डिस्क है मेरे पास, प्रोसीजर सेम है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी इसको लगा के रखा है। ये 2 स्क्रूज मैंने यहाँ पे लगा के रखा है, आप 4 भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2 लगाने से ऐसे इनफ हो जाता है, तो मैंने यहाँ पे 2 लगा रखा है। और ये वाला हार्ड डिस्क को भी हम लोग सेम प्रोसीजर में ऐसे अंदर डालेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा नीचे वाला हार्ड डिस्क भी ऐसे लग चुका है। ये एक्चुअली नीचे का ही था, तो जल्दी जल्दी लग चुका है। और इसको भी हम लोग ऐसे थंब स्क्रूज से ऐसे लॉक कर देते हैं ताकि ये बाहर ना आ जाए। वैसे ही बाहर नहीं आएगा, बहुत टाइट है। उसके बाद ये वाला जो पोर्ट है ना, ये SSD के लिए, ठीक है। एक नीचे भी SSD लगता है, तो मैं यहाँ पे नीचे वाला मैं लगाने वाला हूँ। ये जो हमारा SSD है ये आपको ऐसे यहाँ पे लगा हुआ रहता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे भी एक लगा हुआ रहता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो अभी मैंने क्या किया है, यहाँ पे SSD को भी अलाइन कर दिया है। इसमें ये एक ट्रे रहता है, इसमें आपको SSD डालना पड़ता है, ठीक है। डालने के बाद एक बार आपने सही से अलाइन कर दिया है कुछ इस तरीके से। उसके बाद ये आप यहाँ पे 4 स्क्रू डाल सकते हो, 1 2 3 4 स्क्रू डालने के बाद ये लॉक हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो थंब स्क्रू देके रखा है उसको आपको ऐसा खोलना है, और आपका जो हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क में एक्चुअली SSD है, उसको वैसे प्लेस कर दो कुछ इस तरीके से, ठीक है। प्लेस करने के बाद थोड़ा सा नीचे झकेल दो, तो ये जो लॉक हो जाएगा अपने जगह पे। उसके बाद आप वापस से थंब स्क्रू को लगा सकते हो। अगेन अलग अलग केस के लिए अलग अलग प्रोसीजर है। तो मेरा यहाँ पे इस तरीके से लगता है, तो मैंने SSD को भी लगा दिया है। तो अभी हम लोग को क्या करना है, हमारा जो पावर सप्लाई है उसको सामने लाना है। और ये रहा हमारा पावर सप्लाई, आप देख ही सकते हो। ये मैंने परचेज़ किया है कॉर्सर का VS650। तो अभी आपको क्या करना है, आपको हमेशा क्या करना है, ये जो फ़ैन वाला पोर्ट है, फ़ैन वाला जो पार्ट है, इसको आपको नीचे की तरफ रखना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। मतलब कभी भी इसको आपको ऊपर की तरफ नहीं देना है। वेंटिलेशन जो है इसका नीचे रहता है, हमेशा नीचे रहता है। अगर आपका केस में पावर सप्लाई नीचे लगता है, जैसे कि मेरा यहाँ पे नीचे लगता है, तो भी आपको इस जो फ़ैन वाला पोर्शन है इसको आपको नीचे की तरफ रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पावर सप्लाई को यहाँ पे डालते हैं कुछ इस तरीके से, हमने डाल दिया, ठीक है। अभी आपको दिखाते हैं एक्चुअल चीज़। आप देख सकते हो हमने डाल तो दिया, बट अलाइन सही तरीके से नहीं हुआ है ना। तो अभी हम लोग इसको अलाइन करना है, तो उसके लिए आपको मैनुअल अलाइन करना पड़ेगा। और अभी हम लोगों को क्या करना है, स्क्रूज डालना है, ठीक है, वरना ये छूट सकता है। तो यहाँ पे हमारा स्क्रूज है, 4 स्क्रूज है, ये आपको केस के साथ मिल जाएगा। तो एक एक करके आपको 4 स्क्रूज डालना है। यहाँ पे पहला वाला स्क्रू यहाँ पे आपको मतलब 4 स्क्रूज डालना है, और सेकंड वाला पहले आपको क्रॉस लगाना है ताकि मतलब सही तरीके से अलाइन हो पाए। तो मैंने एक यहाँ पे लगाया, दूसरा वाला यहाँ पे लगाते हैं, ठीक है। तो ये भी हमने लगा दिया, 2 स्क्रू हो गया, तो सही तरीके से अलाइन हो चुका है। अभी 2 जो रेस्ट स्क्रूज हैं वो भी हम लोग यहाँ पे लगाने वाले हैं। तो ये वाला भी लग चुका है, और ये चौथा स्क्रू आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से लगाना है। तो हमने SMPS में 4 स्क्रूज डाल दिए, एक्चुअली पावर सप्लाई कहते हैं उसको। पावर सप्लाई में यहाँ पे 4 स्क्रूज डाल दिए, 1 2 3 4। पहले आपको इसको अलाइन करना है ठीक से, उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रू करना है, ठीक है। कुछ केसेस में आपका जो SMPS है, मतलब कि जो पावर सप्लाई आपका, ये यहाँ के बजाय यहाँ पे रहता है, ठीक है। तो उस हिसाब से आप यहाँ पे भी लगा सकते हो, सेम प्रोसीजर है। आपको यहाँ पे पहले SMPS को यहाँ पे होल्ड करना है, फिर आपको यहाँ पे 4 स्क्रू मारना है, फिर हो गया। SMPS का पार्ट हम लोग ऐसे निभा लिए। अभी हम लोग एक्चुअल जो वायरिंग वगैरह है वहाँ पे हम लोग ध्यान देते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक्चुअली क्या करना है नहीं, आप बारी से मतलब अलग अलग टाइप से भी कर सकते हो, बट मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सबसे पहले, यहाँ पे जो SMPS में सबसे मोटा वाला जो पिन होता है, सबसे जो वाइड चौड़ा वाला पिन होता है, 24 पिन कहते हैं उसको, तो उसको आपको पहले निकाल लेना है, ठीक है। ये वाला जो पिन होता है, ये वाला 24 पिन होता है, इसको हम लोगों को यहाँ से, ठीक है, इसको हम लोगों को यहाँ से इस तरफ डालना है, ठीक है। तो हमने यहाँ से इस तरफ डाल दिए, और उसके बाद आपको यहाँ पे एक और पिन होगा जो कि है, वो भी 8 पिन है, बट वो PCI पिन नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेकंड वाला पिन जो है ये है ये वाला पिन, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखा मिलेगा कि CPU, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे CPU लिखा हुआ है। तो CPU लिखा हुआ है, तो इसको आपको केस का जो मतलब ऊपर का पोर्शन है, यहाँ पे हमारा मदरबोर्ड लगा हुआ है, तो ये वाला जो जगह है यहाँ पे, यहाँ से आपको ये CPU वाला
जो प्लग है इसको आपको यहाँ से निकालना है उस तरफ, ठीक है। तो ये हम लोग ले गए इसको, ये दोनों पिन को पहले आपको उस तरफ लेके जाना है। पहले ये जो 24 पिन है मैं जूम करके दिखा देता हूँ। तो पहले ये जो 24 पिन मैंने यहाँ पे लाया, तो आप देख सकते हो ये वाला जो 24 पिन है इसको आपको यहाँ पे मदरबोर्ड में लगाना है, ठीक है। यहाँ पे ये जो 24 पिन है इसको आपको यहाँ पे अलाइन करना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से ऐसे आपको लगाना है, ठीक है। मेक श्योर कि आपका ये जो एंकर वाला पोर्शन है ये मदरबोर्ड का मतलब इस साइड रहे, दूसरे साइड, ठीक है, अंदर का साइड नहीं रहा है। ये जो एंकर वाला पोर्ट है ये बाहर का साइड रहे। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अलाइन करना है, यहाँ पे 24 पिन को यहाँ पे 24 पिन में डाल देना है। तो हम लोग इसको डाल देते हैं और ये ठीक से लगने के बाद आपको ऐसा टिक वाला साउंड आएगा, साउंड नहीं फील आएगा, एक्चुअली यहाँ पे साउंड नहीं आता है। एक बार लगने के बाद आप इसको थोड़ा सा ऐसे पीछे की तरफ धकेल सकते हो बेटर केबल मैनेजमेंट के लिए। और फिर आपको यहाँ पे ये वाला लग चुका है। अभी आपको क्या करना है, एक और कॉम्प्लिकेटेड केबल लगाना है यहाँ पे, वो है ये वाला पोर्ट, ठीक है। आपको सही से दिखाता हूँ। और नेक्स्ट वाला ये वाला जो CPU पोर्ट यहाँ पे मैंने लाया है, इसको आपको ये वाला जो CPU केबल है इसको आपको ये वाला पोर्ट पे अलाइन करना है, ठीक है। इसको आपको ये वाला पोर्ट में लगाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सेम चीज़ यहाँ पे जो एंकर वाला पॉइंट है यहाँ पे आपको उसको बाहर की तरफ रखना है और दूसरा तरफ को आपको बीच की तरफ रखना है। तो अगर आपका मदरबोर्ड पोर्ट जो है यहाँ पे CPU जो पोर्ट है ये अगर 8 पिन का हो तो यहाँ पे आपको इन दोनों को अलाइन कर लेना है, इन दोनों को एक साथ में कर लेना है। और अगर आपका यहाँ पे पोर्ट जो है 4 पिन का हो तो यहाँ पे इन दोनों को ऐसे सिंगल में लगाना है, ठीक है। देख सकते हो ये वाला। तो यहाँ पे जैसे कि हमारा पोर्ट जो है 8 पिन का है तो यहाँ पे हम लोग इसको अलाइन कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। और ये अलाइन हो चुका है, आप देख सकते हो ये 8 पिन बन चुका है। तो इसको हम लोगों को यहाँ पे लगा देना है। देख सकते हो हमने यहाँ पे इस पिन को लगा दिया है, इस पोर्ट में इस वायर को लगा दिया है। उसके बाद आप इसको थोड़ा बहुत ऐसे खींच सकते हो बेटर केबल मैनेजमेंट के लिए। तो एक बार आपने ये दोनों पोर्ट्स को लगा लिया, एक तो ये वाला पोर्ट एक तो ये वाला पोर्ट, दोनों को पोर्ट को लगा दिया। उसके बाद आपको मतलब बहुत सारा ऐसी चीज़ें भी आपको लगाना पड़ेगा अभी। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग केस का जो इंटरनल पोर्ट्स है उनसे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है एक USB 3.0 पोर्ट है। तो इसको आपको मदरबोर्ड का USB 3.0 पोर्ट में लगाना है। और ये जो पोर्ट है ये HD ऑडियो वाला पोर्ट है, इसको भी हम लोग को ऑडियो वाला पोर्ट में लगाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ और पोर्ट्स भी मिलता है, जैसे यहाँ पे आपको पावर स्विच के लिए कुछ वायर्स मिलता है। यहाँ पे आपको LED स्विच के लिए, LED लाइट के लिए यहाँ पे कुछ जैक मिलता है। और यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क LED के लिए भी थोड़ा बहुत ऐसे एक जैक मिलता है। तो इसको भी कैसे लगाते हैं मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पे एक और पोर्ट मिलता है USB के लिए। एक तो मैंने अभी दिखाया ऑडियो पोर्ट के लिए और ये वाला जो है इंटरनल USB के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले ये सारा पोर्ट्स को जो है हम लोग उस साइड भेजने वाले हैं कैबिनेट का, ताकि हम लोग इसको मदरबोर्ड में लगा पाएँ। ये सारा का सारा पोर्ट्स को जो है हम लोग यहाँ से डालते हैं। यहाँ पे हम लोगों को ऐसे केबल मैनेजमेंट के लिए ऐसे दे के रखा है, तो हम लोग ऐसे इधर ला लेते हैं। और ये वाला जो USB 3.0 पोर्ट है इसको भी हम लोग यहाँ से इस साइड डालने वाले हैं। इसको भी तो लगाना है USB 3.0 पोर्ट में, इसको भी हम लोग ऊपर से डाल देते हैं यहाँ से। तो सारा का सारा यहाँ पे हम लोग उस साइड भेज दिए। अभी इसको हम लोग ऐसे घुमा लेते हैं और आपको दिखाते हैं मतलब कैसे क्या करते हैं। तो सबसे पहले ये वाला जो USB 3.0 पोर्ट है इसको आपको यहाँ पे मदरबोर्ड का जो USB 3.0 पोर्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है। आपका मदरबोर्ड में थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, बट यहाँ पे हर USB 3.0 पोर्ट ऐसे ही होता है। तो इसको आपको यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से लगाने के बाद जितना सारा भी वायर्स बचेगा इसको आप पीछे खींच सकते हो कुछ इस तरीके से। तो ये हमने लगा लिया। अभी यहाँ पे और भी बहुत सारा पोर्ट्स है जिसको आपको लगाना पड़ेगा। जैसे कि पहले बात करते हैं, यहाँ पे ये वाला पोर्ट है आपका USB का, ठीक है। USB का आपको USB पोर्ट में लगाना है, इंटरनल USB पोर्ट में। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप ढूंढ लो आपका USB पोर्ट कहाँ पे है। यहाँ पे देख सकते हो कॉम पोर्ट है ये वाला, ठीक है। ये जो है ये दोनों जो है USB पोर्ट है। तो उसको आपको USB यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा, USB का जो इंटरनल पोर्ट है इसको आपको USB पोर्ट में लगाना है, ठीक है। तो हम लोग लगा देते हैं इसको USB पोर्ट में। तो ये हमने लगा दिए। बाकी जो वायर्स है आप पीछे खींच सकते हो केबल मैनेजमेंट के लिए अगेन। और अभी हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक और पोर्ट था ऑडियो वाला। और अभी आप देख सकते हो ये वाला पोर्ट जो है ऑडियो वाला पोर्ट है। यहाँ पे मदरबोर्ड में एक हीटर होगा, ठीक है। तो ये वाला जो पोर्ट है यहाँ पे, ये वाला जो है ऑडियो का पोर्ट है। आप यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा आपका मदरबोर्ड में। तो ये ऑडियो का पोर्ट है। तो ये हमारा इंटरनल ऑडियो हीटर है, ठीक है। ये रहा इंटरनल ऑडियो हीटर। तो इसको हम लोगों को यहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे आप चेक कर लो पहले, और दैट्स इट। अभी आप लोगों को कुछ इस तरीके से इसको लगा देना है। उसके बाद बचे कुछ वायर्स को जो है आप ऐसे खींच सकते हो। तो अभी यहाँ पे मेन मुद्दे की बात में आते हैं, जो कि पावर स्विच, रीसेट स्विच सबको लगाने का ऐसा डर रहता है, सबको ऐसे कॉम्प्लिकेशंस लगता है, मतलब कि कहाँ पे कौन सा लगाए। तो इस वीडियो में हम लोग बताने वाले हैं। एक्चुअली यहाँ पे बहुत सारे पिन्स देके रखा है आपको कंफ्यूज करने के लिए, बट ये जो है काफ़ी आसान है। यहाँ पे
इसके नीचे, ठीक है, यहाँ पे आपको मैं दिखा नहीं सकता हूँ, इसके नीचे यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा कि कहाँ पे कौन सा जो पोर्ट्स है उसको लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे बताया गया है कि हार्ड डिस्क का जो प्लस माइनस जो है वो कुछ यहाँ पे लगेगा, ये दोनों पोर्ट पे, ठीक है। ये अलग हो सकता है, आप एक बार देख के कर सकते हो। उसके बाद उसके ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है पावर एलईडी प्लस माइनस, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो पावर एलईडी प्लस माइनस है जो कि हमने आपको दिखाया था, ये रहा हमारा पावर एलईडी प्लस माइनस, ठीक है। एक प्लस है, दूसरा वाला माइनस है, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पे पावर एलईडी प्लस माइनस जो लिखा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस इस तरफ है और माइनस इस तरफ है, तो यहाँ पे हम लोग इनको लगा लिए। अलग अलग मदरबोर्ड में अलग अलग पोर्ट्स दिया रहता है, बट यहाँ पे जो गाइड दिया हुआ रहता है वो सेम होता है। और लास्ट हमारा बचा हुआ है यहाँ पे रीसेट बटन। तो यहाँ पे हमारा रीसेट बटन तो है नहीं, यहाँ पे पावर स्विच हम लोग लगा लेते हैं। तो हमने सही तरीके से ये सारा पोर्ट्स को जो लगा लिया है। अगेन बचा कुचा वायर्स को जो है यहाँ पे से खींच लो, दिखने में अच्छा लगेगा, है ना। अभी एक और पार्ट बचा हुआ है यहाँ पे सेटा पोर्ट्स का, ठीक है, जो कि आपका हार्ड डिस्क में लगेगा। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो, यहाँ पे हमारा 2 सेटअप पोर्ट्स यहाँ पे दे के रखा है और जो 4 सेटअप पोर्ट्स है आपको यहाँ पे दे के रखा है, ठीक है। तो अभी हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को इसमें जो सेटअप पोर्ट्स होता है उसको लगाना है। सेटअप पोर्ट्स आप जानती हो, सेटअप पोर्ट्स आप जानती हो, कुछ इस तरीके का दिखता है सेटअप पोर्ट्स, ठीक है। आजा, अरे हाँ, कुछ इस तरीके का दिखते हैं सेटअप पोर्ट्स। तो आपको इसको यहाँ पे लगाना है, ओके। तो आपके पास जितना सारा भी हार्ड डिस्क है, 1 है 2 है, मतलब कि आपके पास 2 हार्ड डिस्क है, मेरे पास 2 हार्ड डिस्क है और एक SSD है। तो आपको टोटल यहाँ पे 3 सेटअप पोर्ट्स लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग पहला 2 सेटअप पोर्ट्स लगा लेते हैं कुछ इस तरीके से, आप देख ही सकते हो। यहाँ पे हम लोग इसको पहले इधर से निकाल लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे एक लग गया, कुछ इस तरीके से एक लॉक वाला आवाज़ आएगा। और सेकंड वाला भी लगाने वाले हैं हम लोग, इसको भी हम लोग यहीं से निकाल लेते हैं और उसके बाद सेकंड वाले को भी कुछ इस तरीके से लगा देंगे। एक क्लिक वाला आवाज़ आएगा, आ गया तो लग गया। तो वहाँ पे हम लोग 2 लगा लिए, बाकी जो एक बचा है उसको हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। कुछ रीजंस है, वहाँ पे बाकी सारा नहीं लगेगा, तो यहाँ पे हम लोग इसको कुछ इस तरीके से लगा देते हैं। ये भी लग गया, ये हमारा एल शेप का सेटअप पोर्ट है। ये दोनों लगने के बाद ये आपका जो वायरिंग है, जो मदरबोर्ड का वायरिंग है, वो सारा का सारा कंप्लीट हो चुका है। और मदरबोर्ड का जितना सारा वायरिंग हो चुका है, हमने हार्ड डिस्क वाला केबल्स लगा लिए, सेटा केबल्स, हमने 24 पिन वाला केबल लगा लिया, हमने यहाँ पे USB 3 वाला केबल लगा लिया, यहाँ पे हम लोग ऑडियो वाला केबल लगा लिए, यहाँ पे हम लोग USB वाला केबल लगा लिया। यहाँ पे हम लोग पावर के लिए जितना सारा भी ऐसा पोर्ट चाहिए होता है सामने IO शील्ड के लिए, वो भी हमने लगा लिया। तो यहाँ पे हम लोग CPU वाला पावर प्लग को भी यहाँ पे लगा लिए। मदरबोर्ड में जो लगता है वो सारा का सारा वायर्स को हमने लगा लिया है। अभी हम लोग पीछे मुड़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा वायर्स हैं, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारा वायर्स हैं, आपका दिमाग ऐसे हिल जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है, आपने सेटा केबल्स सामने आपके मदरबोर्ड में लगाए हैं, वो ये जो 3 सेटा केबल्स हैं इसको आपने लगाया है मदरबोर्ड में, ठीक है। इसको आपको हार्ड डिस्क में भी लगाना है, ठीक है। कैसे, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो हार्ड डिस्क पोर्ट्स है, यहाँ पे आपको सेटा केबल के लिए एक जगह मिलेगा, यहाँ पे आपको सेटा केबल लगाना है। तो मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से लग जाता है, आप देख ही सकते हो, यहाँ पे मैंने लगा दिया है, ठीक है। और सेकंड वाला सेटा पोर्ट को भी हम लोग यहाँ पे लगाएंगे, जितना सारा भी हार्ड डिस्क आप यूज़ कर रहे हो, यहाँ पे मैं सेकंड वाला सेटा पोर्ट भी लगा दिया है। और तीसरा वाला जो सेटा पोर्ट है यहाँ पे, ये वाला सेटा पोर्ट, इसको हम लोग SSD में लगाएंगे, ओके। तो SSD में भी क्या करना है, यहाँ पे आपको सेम तरीके से ये वाला जो सेटा पोर्ट है इसको आपको लगा देना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये लग चुका है। तो अभी आपको क्या करना है, आपने हार्ड डिस्क में डेटा वाला पिन तो डाल दिया है, अभी आपको पावर वाला पिन डालना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको पावर सप्लाई में कुछ इस तरीके का पोर्ट ढूंढना पड़ेगा। ढूंढने के बाद आप जितना सारा भी ऐसा पोर्ट्स है उसको आप हार्ड डिस्क में लगा दो कुछ इस तरीके से। ये वाला पोर्ट को मैं यहाँ पे हार्ड डिस्क में लगा देता हूँ, इस तरीके से लग जाएगा, देख ही सकते हो इस तरीके से। हाँ, लकीली यहाँ पे हमको 2 मिल गया है, 2 सेटअप पोर्ट्स के लिए। और यहाँ पे हम लोग एक को यहाँ पे लगाएंगे इस तरीके से, और दूसरा वाला पोर्ट को जो है हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। तो ये हमारा 2 पोर्ट्स लग चुका है, उसको हम लोग ऐसे ही रहने देते हैं। ये हम लोग हार्ड डिस्क में पावर पोर्ट भी डाल दिया है, तो SSD में भी हम लोग ऐसे पावर प्लग डाल दिए हैं। तो अभी ग्राफिक कार्ड लगाना जो है काफ़ी ईजी है, एकदम पानी की तरह ईजी है। आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमारा मदरबोर्ड में जो है 2 ग्राफिक कार्ड का पोर्ट है यहाँ पे, ठीक है। ये वाला एक ग्राफिक कार्ड का पोर्ट है जो कि यहाँ पे सिल्वर कलर का दिया गया है, और ये वाला एक ग्राफिक कार्ड का पोर्ट है। तो मेक श्योर कि आप जब अगर आपके पास एक ग्राफिक कार्ड हो, सिर्फ एक ग्राफिक कार्ड हो, तो मेक श्योर कि आप जो है उसको एकदम टॉप वाला स्लॉट पे लगा रहे हो। तो उसका जो है स्पीड ज़्यादा होता है कि इस पोर्ट का स्पीड है 16x और इस पोर्ट का स्पीड है 8x।
तो अगर आप ये वाला पोर्ट में लगाओगे तो आपका ग्राफिक कार्ड का जो एक्चुअल स्पीड है वो उसमें काम करेगा। बट अगर आप इंस्टेड ऑफ दिस आप इसको यहाँ पे लगाते हो तो वहाँ पे जो है आपका ग्राफिक कार्ड जो है 8x पे रन करेगा, तो वो जो है आपका परफॉर्मेंस को जो है काफ़ी ड्रॉप कर देगा। तो मेक श्योर कि अगर आपके पास सिर्फ एक ग्राफिक कार्ड हो तो आप इसको एकदम टॉप वाला पोर्ट पे लगाओ, ना कि बॉटम वाला पोर्ट में, ठीक है। तो ग्राफिक कार्ड में मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ RX का 580, जो कि आप देख सकते हो ये गीगाबाइट की तरफ से है, RX 580 8G वर्जन, जो कि मुझे पड़ गया था अराउंड 15,000 रुपीज़, एक भैया से मैंने परचेस किया था। तो यहाँ पे ग्राफिक कार्ड लगाने के लिए आपको क्या करना है, ये जो लॉक है ना इसको आपको पहले अनलॉक कर लेना है, ठीक है। डिफ़ॉल्ट लिए आपको कुछ इस तरीके से रहेगा और आप इसको अनलॉक करोगे तो कुछ इस तरीके का हो जाएगा, ठीक है। एक बार आपने इसको अनलॉक कर लिया, उसके बाद आपका ग्राफिक कार्ड का जो ऐसे कॉपर वाला साइड है जो कि पिन्स है यहाँ पे, इसको आपको अलाइन करना है इसके साथ। आप देख सकते हो यहाँ पे भी एक घाट है, यहाँ पे एक पोर्ट टाइप का है, तो इसको इसके साथ अलाइन करना है। तो मैं दिखा देता हूँ, काफ़ी ईजी है। ग्राफिक कार्ड को आपको ऐसे पकड़ना है अपसाइड डाउन, मेक श्योर कि आपका जो ये फ़ैन वाला साइड है डाउन साइड में रहे, और इसके बाद आपको यहाँ पे ये वाला पोर्ट में आपका ग्राफिक कार्ड जो है डाल देना है, ठीक है। तो एज सिंपल एज दैट आपको यहाँ पे डाल देना है, फिर आपको थोड़ा सा ऐसे अंदर कर देना है ताकि आपका ग्राफिक कार्ड जो है ऐसे खटाक से लग जाए और आपको ऐसे एक क्लिक वाला साउंड आएगा, आने के बाद आपका ग्राफिक कार्ड जो है सक्सेसफुली लग जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक स्क्रू भी डालना है ग्राफिक कार्ड के सपोर्ट के लिए। थोड़ा सा इसे घुमा देते हैं, फिर स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देंगे, या फिर ऐसे आप हाथ से पकड़ भी सकते हो। उसके बाद ऐसे स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा ग्राफिक कार्ड को ऊँचा करके ऐसे आप लगा सकते हो, ठीक है। ये हमारा ग्राफिक कार्ड लग चुका है फाइनली, और पीसी भी रेडी हो चुका है। अभी हम लोगों को क्या करना है, ग्राफिक कार्ड के लिए ये जो वायर लाया था हमने पीछे से, इसको हम लोगों को ग्राफिक कार्ड में लगाना है, ठीक है। कैसे लगाना है मैं दिखा देता हूँ। अगर आपका ग्राफिक कार्ड में ये वाला वायर मतलब पोर्ट नहीं है तो आपको कोई भी ज़रूरत नहीं इसको लगाने का, आप इसको पीछे छोड़ सकते हो। तो जैसे कि मेरा ग्राफिक कार्ड में ऐसा 8 पिन लगता है, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे 8 पिन लगता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे 6+2 पिन देके रखा है, आप देख ही सकते हो। इसको हम लोग आपस में ऐसे जोड़ देंगे, जोड़ने के बाद ऐसे फिर से ये जो एंकर वाला पोर्शन है ये हमेशा बाहर रहता है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगा देंगे, लग जा, और ये लग चुका है, ठीक है। ठीक हमने लगा दिया, ग्राफिक कार्ड भी ऐसे लग चुका है, और बाकी जो वायर्स हैं आप ऐसे पीछे डाल सकते हो, ठूस मूस के डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और अभी एक्चुअली में आपको क्या करना है, मतलब सारा का सारा ऐसे वायरिंग करने के बाद आपको यहाँ पे ट्रांसपेरेंट वाला केस जो है लगा देना है। आपके पास ट्रांसपेरेंट वाला है तो काफ़ी सही बात है, वरना आपका जो दिखेगा नहीं, सोच सकते हो। और अभी विंडोज़ वाला पार्ट मैं आपको दूसरा कोई वीडियो में दिखाऊंगा। यहाँ पे पीसी बिल्ड वाला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, एक बार ऑन करके फिर भी दिखा देते हैं, मतलब कि सही सब सही चल रहा है या नहीं। यहाँ पे आपको पावर केबल लगेगा कुछ इस तरीके का, जो आपका एसएमपीएस के साथ पावर सप्लाई के साथ आता है, वो आपका यहाँ पे लगेगा, ठीक है। ये मैंने लगा दिए, ये जो आपका पीसी को पावर देगा। मेक श्योर कि आपका ये जो स्विच है ये ऑन रहे। उसके बाद आपका जो डिस्प्ले पोर्ट है, अगर आप मतलब DVI यूज़ कर रहे हो कुछ इस तरीके का, या फिर आप HDMI यूज़ कर रहे हो, वो आपका ग्राफिक कार्ड में लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ग्राफिक कार्ड में यहाँ पे एक DVI पोर्ट है, तो मैं ये वाला जो DVI पोर्ट है, ये डिस्प्ले पोर्ट है, इसको मैं यहाँ पे लगा दूंगा, ठीक है। ये लगाने के बाद आप अगर माउस कीबोर्ड चाहो तो यहाँ पे आप माउस कीबोर्ड भी लगा सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ। और अभी मैं इसको प्लग करता हूँ इसका मतलब पीसी में, और दिखाता हूँ मतलब कि ये और कोई पिक्चर आते हैं या नहीं, कोई प्रॉब्लम हो रही है या नहीं, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो और उसका लोगो वगैरह आ चुका है, देख सकते हो यहाँ पे हमारा और उसका लोगो आ चुका है। अभी यहाँ पे विंडोज़ बूटेड था तो ये ऑटोमेटिकली ये ऐसे टर्न ऑन हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो, इसको लाइट को ऑफ कर देते हैं। हमारा जो पीसी अब बूट हो चुका है, कोई चेक वेक करने का ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। अगर आप मतलब श्योर हो तो वायरिंग से आप अगर आप श्योर हो तो कोई चेक करने का ज़रूरत नहीं है। और मैं आपको साइड वाला भी दिखा देता हूँ, काफ़ी औसम लगता है एक्चुअली, ताकि आपको डिस्प्ले दिख जाए। यहाँ पर देख सकते हो हमारा विंडोज़ जो है बूट हो चुका है। तो इतना था आज के वीडियो के लिए गाइस, और आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया है। और एक्चुअली में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर सकते हो, कमेंट करके बता सकते हो कैसा लगा। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना है ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स के लिए। अगर आपको विंडोज़ से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए, आपको मतलब पीसी में कैसे विंडोज़ डालता है वगैरह वगैरह वगैरह, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसके रिगार्डिंग में एक वीडियो बना दूंगा। बट और एक्चुअली में ये वाला वीडियो बनाने में काफ़ी परेशानी हुआ है गाइस, जैसे कि मतलब आप लोगों को ऐसे नॉइज़लेस ऑडियो देने के लिए मैं रात को 1 बजे शूट कर रहा हूँ। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि मेरा घर जो ऐसे रोड के पास है, तो मैं शाम के टाइम या फिर सुबह के टाइम शूट नहीं कर सकता हूँ। अभी रात के 1 बज रहे हैं, मैं शूट कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा ऐसे मेहनत के लिए आप मेरे इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स के लिए। और मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय।